सो हेलो गाइस, कैसे आप सब? मैं आपका भाई अद्दी और आप देख रहे हैं गाइस। हम लोगों ने ये केज रेडी किया। हाँ, ये अपने पैरेट्स को भी शिफ्ट किया और यहाँ पे न्यू फिंचेस लेके आए। अभी हम लोग पहले फिंचेस रखे हैं, पैरेट्स दे लेते, पहले पैरेट्स देख लेते हैं। फीड छोड़ना, उनको बाहर आ गया, उसको हाथ में पकड़ना उसको। हाँ, कुछ नहीं होता है, जो कुछ नहीं कहता, चल पकड़ ले। कुछ नहीं कहता है, क्या हुआ? ले कहता ही नहीं है कुछ। आप पकड़ो ना, फिर नहीं कहता। मैं तो पकड़ लूंगा। इसको आप पकड़ो, उसको। यार ये दे यार, आजा मिट्टू, ये तो मार रहा है। अच्छा तो ये तो मुझे काट रहा है, जोर से काटा है। आजा। पता नहीं आप वो काटना बंद किया। बल्कि सब्र का, इसको पकड़ते हैं। और भी तरीका है इसको ये हाथ पे उठाओ, मेरे हाथ पे उठा। हाँ चलो बिठा लिया फाइनली है। इसको मैं पकड़ूं? जी, ऊपर भी जाओ। नहीं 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 नहीं, कुछ नहीं होता, क्या हुआ? ये बड़ी लड़ाई कर रहे हैं। ये देखो, नहीं कुछ भी नहीं है, अभी लड़ाई कर रहे हैं। ये देखा डर है, मारती है ये बड़ा इसको। नहीं मारती है, नहीं मारती है। आप इसके पास करके देखो किस तरह मारती है। अच्छा जी, हाँ आजा मिट्टू, आजा। वो तेरा आया वाला बड़ा प्यार कर रहे थे। आजा मिट्टू, आजा। बड़ी जोर से काट। ये देख, बड़ी जोर से, ये देखा, ये मारने आई है। ये देखा, बड़ी जोर से काटा है यार इसने। ये देखना भी बहुत जोर से काटा है। हम मुझे एक डाउट है, ये कबूतर, ये वो तोता ना निकला है, पकड़ यार, नहीं निकल रहा है। इसका भी नहीं, इसको पकड़ ये यार। देखा है? बड़ी जोर से इसने काटा है ये यार। मेरा टेबल है, ये देखना। इधर कैमरा करो, उसको बंद कर। ये देखना इधर, ये देखा, आजा। खुद ही आया मेरे हाथ से चल के। वाह, ये इसका घर है जहाँ पे कब्जा हो गया। हाँ उधर तो हमने वैसे ही वो कबूतर रखे। यार घर के अंदर जाने की कोशिश कर। चलो ये रख दो ध्यान साहब, वापस वो उधर आते, रखते चले, मारेगी ये इसको, अभी मरेगी। इसको पीछे करो। ये देखो, ये देखा यार, इसने तो मुझे भी इतनी जोर से काट लिया। इसको, इससे पीछे करो थोड़ा। हाँ अरे अरे अरे, शुक्र जरीले में है। इसका नट कहाँ पे गया? बाहर निकल रहा है इसमें। देख ले, बहुत तेज है, दरवाजा टक्कर मार के खोलते हैं। अच्छा जी, चला फिंचीज देखनी है अब। इसको डालते हैं, फिर चीज तक। चलो जी, ये बंद हो गया। हाँ ये वाला दिखाओ, ये वाला। चलो जी, गुड हो गया, ये तो हमारा हो गया बंद। नाजुक होती हैं इसलिए हम नहीं सो पकड़ना। नहीं पकड़ तो नहीं सकते। हमारी फर्स्ट जो सी ये एक ये वाली फिश थी और एक ये वाइट वाली। ये बहुत खूबसूरत है। ये वाली जी, फिंचीज होती है ना, ये नस्ल अलग है। चिड़िया कह सकते हैं उसको, है ना। चलो कोई नहीं, एक तरीके से चिड़िया सब। ये अलग फिंच है। ये जो ब्रीड है अलग है, और ये जो ब्रीड है ना, दो वाइट। हाँ ठीक हो गया। ये भी अलग है और ये भी अलग है। सही हो गया, ठीक हो गया। इतना छोटा सा लोग था। आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आज के लिए मुझे सकते हैं।